संरक्षण अपने जवानों को इसका प्रशिक्षण देकर कर रहा है और इसको जीवित रखने में अपना महत्वपूर्ण योगदान दे रहा है। और अब आ रही हैं इंस्पेक्टर प्रभिषा और इनके नेतृत्व में कुल 48 बल की वीरांगनाएं आपके समक्ष अपने अतुलनीय सामंजस्य का प्रदर्शन राइफल ड्रिल के माध्यम से प्रस्तुत करने के लिए। मैं आपका ध्यान मंच के सामने ले जाना चाहूंगा, जहां आप देख रहे हैं कि पाइप बैंड की धुन पर कुछ महिलाएं आपकी ओर आगे बढ़ रही हैं। महिलाओं का यह दल आपके समक्ष प्रस्तुत करने आ रहा है राइफल ड्रिल। राइफल अर्थात किसी भी वर्दीधारी का अभिन्न अंग। प्रशिक्षण काल से ही हमें राइफल शरीर के एक अंग की भांति रखना सिखाया जाता है और महिलाओं का यह दस्ता आपके समक्ष प्रस्तुत करेगा राइफल के साथ विभिन्न प्रकार के ड्रिल का प्रदर्शन। उल्लेखनीय यह है कि ये सभी महिलाएं बल की वीरांगनाएं हैं जो देश की आंतरिक सुरक्षा संबंधी ड्यूटियों होती, देश के अलग अलग नक्सल प्रभावित, आतंकवाद प्रभावित और उग्रवाद प्रभावित क्षेत्रों में तैनात भी होती। इस प्रदर्शन में शामिल पाइप बैंड की दल भी पूर्ण रूप से वीरांगनाओं की हो। एक बार जोरदार तालियां इनके लिए। डंके की चोट को अपनी कदमों से दबाती ये महिलाएं राइफल के साथ इतनी अभ्यस्त हैं, इनका प्रशिक्षण तालमेल आपके समक्ष प्रस्तुत है, जो देखते ही बनता है। ये कदम ताल कर रही हैं और बैंड के डंके की चोट को अपनी कदमों से दबा रही हैं। आपने अभी तक इस प्रकार का प्रदर्शन अपनी आंखों से नहीं देखा होगा। अद्भुत, बेहतरीन। एक बेहतरीन न्यूरो मस्कुलर कोऑर्डिनेशन के साथ राइफल ड्रिल करती ये वीरांगनाएं, बल की महिलाएं। पाइप बैंड के साथ लयबद्ध यह प्रदर्शन प्रदर्शित करता है महिलाओं की शक्ति को, उनके उच्चतम अनुशासन, आत्मविश्वास, समन्वय और कठिन परिश्रम को। यह डिस्प्ले सिंक्रोनाइज राइफल ड्रिल का एक टीम वर्क है, जो कि गणना की गई श्रृंखला के साथ विभिन्न संरचनाओं में राइफल के साथ मार्चिंग का एक संयोजन है। इस प्रदर्शन में बल की कुल 49 युवा महिला सैनिक शामिल हैं। और इस प्रदर्शन को लय प्रदान करने का जिम्मा है महिला पाइप बैंड का, जिसकी कमान संभाली है इंस्पेक्टर सुदर्शना कुमारी ने। बेहतरीन, अद्भुत।
गजब का अनुशासन, गजब का नियंत्रण, गजब का संतुलन। वाकई सीआरपीएफ की इन महिला कार्मिकों को देखकर ऐसा लगता है कि इनके संतुलन और तालमेल का प्रशिक्षण बहुत ही बेहतरीन तरीके से प्राप्त किया है। और अब तरंग का निर्माण, लहर का निर्माण। सीआरपीएफ सदा अजय, भारत माता की जय, इसी संकल्प के साथ जय घोष करती ये महिलाएं। महिला सशक्तिकरण और नारी शक्ति के प्रतीक। इस प्रदर्शन की खास बात, इसमें शामिल जो बैंड दल है, पूरा का पूरा पाइप बैंड का दल महिला कार्मिकों का है। और इस पाइप बैंड के दल ने गणतंत्र दिवस परेड में भी अपने बेहतरीन धुनों से परेड की शोभा बढ़ाई है। तो एक बार दर्शकों से अनुरोध है कि जोरदार तालियां महिलाओं के इस बेहतरीन प्रदर्शन के लिए। देश के हम हैं रक्षक, जान भी दे दें बेशक, इसी संकल्प के साथ और अब प्रस्तुत है आरटीसी आवड़ी के जवानों द्वारा सिलंब।